जब चूजा 1 दिन से लेके 8 हफ्तों तक का होता है तो आपने स्टार्टर फीड देनी होती है। 8 हफ्तों के बाद आपने कौन सी खुराक देनी है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। और जो दोस्त नए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। जब चूजा 8 हफ्तों का हो जाता है तो आपने फिर ग्रोवर फीड देनी है। ये ग्रोवर फीड आपने 10 हफ्तों तक देनी होती है और ये खुराक आप करीबी सप्लाई के स्टोर से परचेज कर सकते हैं। और इसमें प्रोटीन की मकदार 16% होनी चाहिए, लेकिन अगर आप गोश्त के लिए पाल रहे हैं तो फिर आप 20% तक प्रोटीन इसमें रख सकते हैं। जब मुर्गियां 10 हफ्तों की हो जाती हैं, 10 हफ्तों के बाद आपने अब दूसरी खुराक ऐड करनी है, यानी इस ग्रोवर फीड के रिप्लेसमेंट में आपने डालना है। पूरी रिप्लेस नहीं करनी, थोड़ी सी रिप्लेसमेंट आप कर सकते हैं, क्योंकि अब मुर्गियां बिस्कुट भी खा सकती हैं, मकाई का दाना भी खा सकती हैं, नूडल भी खा सकते हैं, इवन के गोश्त भी खा सकती हैं। आप अपनी मुर्गियों को थोड़ा सा चोकर भी रखें, जैसे कि आप शक्ल में देख रहे हैं, ये एक बोल में होता है। ये जब मुर्गियां सब्जियां खाती हैं या कोई फ्रूट वगैरह खाती हैं तो उसको हजम करने में बहुत मदद करता है। ऐसी मुर्गियां जो खुले में होती हैं तो वो तो बहुत सारी चीज़ें खा जाती हैं जो उसको खुराक हजम करने में मदद देती हैं, लेकिन ऐसी मुर्गी जो खुले में नहीं है तब आप उसको ग्रेट दें। आपने अपनी मुर्गी को 18 हफ्ते से पहले लेयर फीड बिल्कुल नहीं देनी, क्योंकि इसमें जो कैल्शियम होता है उससे इनके गुर्दे खराब हो सकते हैं और जो चिकन की जो मुर्गी की ज़िंदगी है वो कम हो सकती है। एक चीज़ का आप जहन में रखें कि मुर्गियां दिन में खाती हैं और अगर कोई खुराक बच गई हो तो उसको आप ढाँप दें ताकि रात को कोई कुत्ते या बिल्लियां वगैरह उसको ना खाएं। और अगर आप इस खुराक को नहीं ढाँपेंगे, इसका मतलब है कि ये खुराक फिर बग्स को अटैक करेगी, कीड़ों को अटैक करेगी, चूहों को अटैक करेगी और दूसरी जो मखलूक हैं उसको अटैक करेगी। इसलिए आप इसको ढाँप के रखें। इस वीडियो में हमने आपको बताया कि जब आपका चूजा 8 हफ्तों का हो जाता है तो आपने उसको कौन सी खुराक देनी है। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आई होगी। शुक्रिया। Somewhere inside haunting, like a drug I keep on wanting. There's a love that fits so perfect it's hard to believe. There's a reason I can feel my heart stop beating.